दोस्तों आप फेसबुक पे स्टोरी देखने जाते हो बट उस स्टोरी में आवाज़ नहीं आता, उसमें साउंड नहीं आ रहा। तो देखिए क्या आप किस तरीके से ठीक कर सकते हैं मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पे चला के दिखा देता हूँ। इस रील को सुनिए, इस रील को देखिए आप। देखिए इसमें कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। एक रील और चला के दिखा देता हूँ। देखिए दोनों रीलों में कुछ भी आवाज़ नहीं आ रहा है, बिल्कुल म्यूजिक का साउंड का कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा है। आपको करना कुछ नहीं है, यहाँ से सीधा कट कर दीजिए, आपको करना कुछ नहीं है। मैं 2-3 तरीका बताऊंगा, उस तरीके को यूज़ करके आप अपनी प्रॉब्लम को ठीक कर पाओगे। लाइव प्रूफ ठीक करके भी दिखाऊंगा। देखिए आपने जो फेसबुक है वहाँ पे क्लिक किए रखना, ऐप इन्फो पे क्लिक करना है। यहाँ पर ऐप इन्फो दिख रहा है ना, यहाँ पर ऊपर की साइड यहाँ पे क्लिक करना है आपको। ऐप इन्फो पे क्लिक कर दीजिए, ऊपर की साइड यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो फेसबुक का सेटिंग है यहाँ पे ओपन हो जाएगा। आपको थोड़ा बहुत नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको परमिशन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे सब कुछ परमिशन है। बट दोस्तों आपको स्टोरेज का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद क्लियर डाटा दिख रहा है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जो अपनी फेसबुक है उसका डाटा क्लियर कर दीजिए। उसको मतलब कि जो भी उसके अंदर जो भी प्रॉब्लम आ रखी है, जो भी बग है वो हट जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब देखिए मैं इसका डाटा क्लियर कर दिया हूँ। अब दोबारा से ओपन करके दिखा देता हूँ आपको। और ओपन करने के बाद देख सकते हैं मैं इस रील को चला के दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों आवाज़ आना स्टार्ट हो गया है और जो भी प्रॉब्लम था ठीक हो चुका है। आप भी इस तरीके से अपनी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। और अगर कोई भी डाउट है, कुछ भी प्रॉब्लम है तो भाई कमेंट कर देना। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।